हेलो गाइस, नमस्कार। मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं स्पेशल गुरु सुनील। मैं कभी फ्रिज खरीद के लेके आया हूं और फ्रिज है गोदरेज एज प्रो 3 स्टार वाला रेटिंग है, पावर सेविंग गाइड है और ये है 190 लीटर डायरेक्ट कूलिंग और रेफ्रिजरेटर बहुत अच्छा है। अब उसका कंप्रेसर देखिए बहुत अच्छा है, गोदरेज ब्रांडिंग है, कंप्रेसर बहुत अच्छा है। देखिए इसका जाली ट्रेन और जाएंगे इसके अंदर। और ये है इसके अंदर, यहाँ पे ये है अल्टीलिटीज बहुत अच्छा है और रिमूविंग है। यहाँ पे है फोरकास्ट फ्रोजन फूड और ये इसका ट्रे और ये उसका नीचे वाला ट्रे है, बहुत बढ़िया है। ये ड्राई ये रखने के लिए यहाँ पे है जो मिल्क वगैरह वगैरह रखने के लिए दिया गया है। और इसका भी ट्रे है, वहाँ पे लाइट सिस्टम दिया गया है, ओपन करने से लाइट ऑन हो जाएगा। लार्जेस्ट स्पेस ये है, ओपन करने इसका कैब कुछ कागजात है यहाँ पे गोदरेज का। केयर का यहाँ पे भी एक दिया है। बहुत अच्छा है। लॉक कुछ दिया गया है, वाटर इनलेट होने के लिए बहुत अच्छा है। और यहाँ पे है उसका स्विच, यहाँ पे है फोरकास्ट स्विच दिया गया है ऊपर, मैक्सिमम मिनिमम ऑफ। बहुत बड़ा है। यहाँ पे लॉक सिस्टम दिया गया है और अंदर यहाँ भी एक ट्रे दिया गया है, बहुत अच्छा है। और ये इसका की, इसका चाबी। ठीक है दोस्तों, नमस्कार, रहता हूँ। नमस्कार।